यूं थे आसमान में रंग, जैसे बिखरे हों अनार के दाने और छिलके बेतरतीब। रोशनी के टुकड़ों से खेलते बेला के फूल, बादलों में समुंदर के पानी के खेल की छवियाँ। मेरे भीतर मेरी बिटिया 3 महीने की, जैसे एक पूरी गुड़िया लाल कनेर के फूल सी, एक छोटी चिड़ी सी, वह खेलती बादलों से, रंगों को मुट्ठी में ले मेरी ओर फेंकती, पोतती कभी अपने कभी मेरे गालों पर, बादलों के बुलबुले बनाकर उड़ाती, रोशनी के उद्गम को मूंदती, दिव्य दृश्यता से भर जाती। मेरी ओर टुकुर टुकुर ताकती, मुझे धरती से ऊपर उठाकर लिए जाती थी मेरी अदेखी दुनिया में। कि अचानक उगा वह बनेला नाखून, बिटिया मगन थी अपने खेल में और वह बढ़ा आता था उसकी ओर। मेरी आंखें जम गई जैसे, वह इतनी छुटकी कैसे पकड़ूं उसे, कहाँ लेकर भागूं, और वह उसकी ओर बढ़ता आता। मैं धरती की ओर भागी, पुरानी नदियों के किनारे पड़ी सीपियों, कलमकारों की कलमों, संगीतज्ञों के वादों, विद्या भवनों, न्याय देवी की आंखों, नारी मुक्ति की पुस्तकों, गहनों की पेटियों, फैशन परेडों के प्रकाश वृत्तों, लिपस्टिक की डिब्बियों। कहाँ छुपा के रख दूं उसे, जहाँ वो नुकीला बाग सा नख ना पहुँच पाए। कहाँ जाऊं री माँ, पूजा के कलशों, रुकी हुई पुरानी घड़ियों, निरापद साधुओं के कमंडलों, कुम्हारों के आवा मजूर की रोटियों के बीच। ओ माँ, क्या कोई जगह नहीं जहाँ उसके हमले का डर ना हो। मैं रोती जाती, भागती, गिरती, उठती, भागती, टकराती, लड़खड़ाती, चीखती, बम्बाती, तड़पती, भागती। वही बनेला नाखून मेरी नन्ही लोरी के पीछे, जिसके अनगिन घाव मेरी आत्मा पर। वह इतना शक्तिशाली है यार कि छूता औरत की छाया को और वह सिहरती, वह घूरता चित्र को और वह पूर्ण निरावृत। मैंने उसे पूज्य ऋषियों, संतों और वलियों की वाणियों में देखा। वह पूजा घरों और धर्म की पोथियों में छुपा रहता, कई दफा पुरुषों की देह से ऐसे संयुक्त कि एक को देखो तो दूसरा दिखे। स्त्री की चुप्पी से जिसका तेज पड़ता है, काली बिच्छू के डंक सा वही पीछा करता मेरी पाखी, मेरी उड़ान का। और मैं कहाँ ले जाऊं, कहाँ रख दूं उसे, जहाँ पहुंचने का कोई रास्ता न मिले बनेले नाखून को। देश शव सा डूबता उतरता था अनंत की नदी में, काल अर्थी की खपचियों सा बिखरा जाता था अंधेरा, फैलता ही जाता था भय सा। कितना असमंजस, कितनी दुविधा, कितनी पीड़ा, कितना दुख चारों ओर, और मैं उसे लेकर भागती ही जाती थी अनंत में। दृश्य एक दूसरे को काटते, परत पर परत बनाते मेरी आंखों में कौंध रहे थे। इतनी गति, इतना वेग, ओह, इसमें तो खत्म हो जाएगा जीवन। अचानक ठहर सा गया सब कुछ, आंख में तैरा, सहसा धरती पर हरे पत्ते से ढका एक मंडप, और स्थिर हो गया दृश्य। मंडप के नीचे दिखी सिंदूर की डिबिया, स्त्रियों के मंगल गान के बीच, उसी में छिपा कर बिटिया को निकलना ही चाहती थी कि चमक उठा दादी का चेहरा। दादी के चेहरे के भीतर से उभरा नानी का मुख, और फिर बुआओं, मामियों, चाचियों, भाभियों, ननदों और सहेलियों के चेहरे उभरते परत दर परत। गड्ढ मड्ढ हो गए सभी चेहरे। अंत में
उभरा माँ का चेहरा स्थिर होकर। इस चेहरे को इस मुद्रा में देखा था मैंने बचपन में, घर के अंधेरे में जहाँ रोती थी माँ बेआवाज। चेहरे के साथ रोती थी माँ की पूरी देह। अभी दुख की गहरी नदी बहती है चेहरे पर। पराजय और कैद के अनंत रंग उभरते और बिलाते जाते हैं नदी में। मेरी आंखों में ठहर गया माँ का चेहरा, करीब आता जाता है मेरी ओर। सहसा मुख पर लगी सिंदूर रेखा से झांकता है हंसता हुआ बनेला नाखून। माँ के चेहरे की सिंदूर रेखा चमकती है बिजली सी। ओह, कितना शांत और निर्विकार है अब माँ का चेहरा, और कितना भयानक यह बनेला नाखून। सहसा सिंदूर का पहाड़ होली के गुलाल सा झड़ता है मेरी आंखों में। ओह, दूर करो, हटाओ इस सिंदूरी झड़ने को। अंधी हुई जाती हैं आंखें। बंद करने दो आंखें, गिरने दो पलकों का पर्दा, बहने दो इससे आंसुओं की धारा। रोती जाती हूँ, साफ करती हूँ आंख का सिंदूर, दिखाई दे कुछ। रोती लौटती हूँ सिंदूर की डिबिया की ओर, लेकर भागती हूँ अपनी सपन प्रिया को। भागती हूँ, भागती ही जाती हूँ अनंत में। अनंत में झड़ते हैं पर्दे, घूंघट और बुर्के, चूड़ियाँ और बिंदियाँ, पाजेब और कर्णफूल, लिपस्टिक और आईलाइनर, मंगलसूत्र और बिछिया। झड़ता जाता है सिंदूर। देखती हूँ बन गया है कचरे का पहाड़, हिमालय से भी बड़ा। इस कचरे पर पांव रखती चली जाती है अनंत की ओर बिटिया मेरी। उसकी आंखें पृथ्वी से दिख पड़ती है अभी, जैसे पृथ्वी ही हुई जाती है वह। अपनी है धुरी पर, अपनी ही गति से चलती चली जाती है अनंत में।